यहाँ पर जनाब मनकोटा वाटरफॉल पर ट्राउट फिश का भी बारबेक्यू अरेंजमेंट अवेलेबल है। तो इन साहब से हमने पूछा, असल में बस हम जब डिपार्ट होने लगे तो उस वक़्त हमारी इनके ऊपर नज़र पड़ी। तो इन्होंने बताया जी 3800 रुपये किलो के लिहाज से ये यहाँ पे ट्राउट फिश सेल कर रहे हैं। तो ये रेट वेरी करता है, 3200 से 3800 के इन बिटवीन ये सीरियल चलती रहती है। तो इनका अरेंजमेंट मुझे अच्छा साफ़ सुथरा सा लगा। ये 1 केजी बना रहे हैं, इसके अंदर कुछ 6 के करीब जनाब छोटी फ़िश इन्होंने इस बारबेक्यू केज के अंदर बंद की हुई हैं। तो कोई ख़ास मसाला जात इन्होंने अप्लाई नहीं किए हुए, जैसा कि हमारे पंजाब के लोग तो मसाला जात बहुत ज़्यादा तेज़ खाने के शौकीन होते हैं। तो इनका कहना था कि जी 45 एक मिनट के अंदर ये बारबेक्यू होकर तैयार हो जाती हैं। शुरू में मैं ये समझा कि शायद ये चिकन पीस वगैरह को बनाने का आउटलेट है, तो लेकिन बाद में जब मेरी नज़र पड़ी तो इन्होंने जनाब बताया कि हम तो ट्राउट फिश बना रहे हैं। ये डबल कैमरे का इस्तेमाल करने का बस मुझे शौक़ चढ़ा वहाँ पर। तो मैंने कहा चलें, सीनरी अच्छी है, दोनों तरह से बनाया जाए। और आप ये जो मैंने जिक्र किया था पिछले एपिसोड में, जो यहाँ पत्थरों की मदद से सिंपल से डिज़ाइन के बेंच बनाए हुए हैं, इस वक्त मैं उन्हीं के ऊपर ही बैठा हुआ हूँ। तो इस वाटरफॉल के अंदर नेचुरल अट्रैक्शन और ब्यूटी है, तो आदमी का यहाँ से जाने को दिल तो नहीं करता। तो इसीलिए शायद हट्स भी इन्होंने यहाँ पे वुडन हट्स बनाए हुए हैं, जो कि लोग रात के वक्त रेंट आउट करते होंगे और रात स्टे भी करते होंगे यहाँ। लेकिन अभी वो हट्स बंद हैं। हमें यहाँ पे करीब 2 से ढाई घंटे गुजारने का वक़्त मिला। तो 2-2.5 घंटों में बस आदमी मेन अट्रैक्शन ही यहाँ की देख पाता है। उसके इर्द गिर्द जो मज़ीद एक्सप्लोरिंग है वो बंदा नहीं कर पाते आप, उसके लिए टाइम आपके पास मुयस्सर नहीं होता। पानी यहाँ पे काफ़ी शफाफ है और ठंडा है इसका पानी। एक दूसरा चश्मा गालिबन ग्लेशियर्स में से कहीं होता हुआ रास्ता बनाता हुआ आ रहा है। तो बाकी आप यहाँ की नेचुरल साउंड, पानी की आवाज़ें सुनें, तो उम्मीद है आप इंजॉय करेंगे। मिलते हैं फिर अगले व्लॉग में। थैंक यू।